वो ट्रेन रुकी, चल बाहर कुछ खाने चलते हैं। हाँ आजा, बहुत भूख लग रही है। याद रखियो सिर्फ 5 मिनट रुकेगी। हाँ हाँ पता है आजा। ये बता तू क्या लेने जा रहा है? तू बता क्या लूं? एक काम कर, तू मेरे लिए पैटीज और तू कुछ भी ले ले। ठीक है अभी लाया। ओए ट्रेन का पहला हॉर्न स्टार्ट हो गया, मैं जा रही हूँ, तू फटाफट ले आई। अरे टेंशन ना ले आऊंगा। भैया एक पैटीज देना और एक कोल्ड ड्रिंक दे दो। अरे कहाँ रह गया ये? भैया जल्दी दो ना। ट्रेन चल पड़ी, ये कहाँ रह गया? भैया दुष्यंत कहाँ रह गया? अरे भाई ओह ओए जल्दी आ जाओ। ओए यार क्या करूं? लगता है ये प्लेटफॉर्म पर ही रह गया। गाइस अब उसे आप ही बचा सकते हो, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब